नमस्कार दोस्तों, ले चलता हूँ आपको पहले राइडिंग ब्लॉग पर। आज साथ रहेगी मेरी एक्सट्रीम 160R और ले चलता हूँ आपको सफर की ओर। Soundstripe. Soundstripe.
तो दोस्तों 10-12 किलोमीटर का सफर तय करके यहाँ पर अभी थोड़ा रेस्ट करते हैं, गाड़ी भी गर्म होगी और फोन भी लगातार चल रहा है। और एक आपको सुंदर सा दृश्य दिखाता हूँ। दोस्तों सफर के बीच अगर ऐसा सुंदर दृश्य मिल जाए तो रुकने का मन करता है। अभी मैं यहाँ पर रुका हूँ गाड़ी को और खूबसूरत सा झरना और सूरज बिल्कुल दूध की तरफ निकलता हुआ पानी, और इसको मैं थोड़ा पीऊँगा और थोड़ा हाथ में लूँगा। दोस्तों यूं ही पहाड़ को पहाड़ दिखे आ जाता और यहाँ की सुंदरता और यहाँ खूबसूरत झरने और ऊपर तक बहुत बढ़िया दृश्य। यहाँ पर पेड़ पौधे और गाड़ी खड़ी कर रखी है वो नीचे सड़क पे। बरसात के कारण रोड यहाँ पर बहुत क्या है खराब हो रही है, खराब हो चुकी है और आराम से चलना ही बेहतर है। कभी भी रोड ड्राइव करते हो तो बिल्कुल सेफ और सेफली और हेलमेट का प्रयोग जरूर करें और कम से कम स्पीड कंट्रोल लाइट स्पीड में चले, क्योंकि बरसात के टाइम पर सड़क पर बहुत कीचड़ रहता है और गाड़ी पर आना जाना और ऊपर से पत्थर पर गिरना भी होता है। तो दोस्तों जिसका था इंतजार वो हमारे थोड़ी दूर रहा। आपको दिखाते हैं बहुत खूबसूरत सा झरना, बहुत बेहतरीन झरना। इससे अगले वाले मोड़ पे हम आपको दिखाएंगे खूबसूरत झरना। ये हमारे सामने ही बिल्कुल बहुत ही बढ़िया सुंदर झरना। वाह, बहुत क्या खूबसूरत झरना है और पानी के छींटे। तो यहाँ तो रुकना ही पड़ेगा और खूबसूरत सा झरना यहाँ पर। तो दोस्तों मैं आपको दिखाना चाहता हूँ बेहतरीन सा झरना। मेरे पीछे जो दिख रहा है बिल्कुल बहुत बढ़िया झरना।
Sounds drive. Sounds drive. Sounds drive. Sounds drive. Sounds drive. Sounds drive. तो दोस्तों आज का सफर यही समाप्त होता है और हमारा पहला मोटो ब्लॉग कैसा लगा आपको कमेंट के माध्यम से जरूर बताएं। अगर आप हमारे चैनल में नए हैं तो शेयर सब्सक्राइब लाइक कमेंट जरूर करें। धन्यवाद, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नए ब्लॉग के साथ। तब तक के लिए धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।